Gak anjing ni pakai roh ini tu tuan fufuri kan? Tuan fufuri ya kerok na? Lahad hi. Hey, gitu gaने बजाना हमारे में नन हती गीत होइसे हो गले नहीं किछु करे कोकरा लेके कोजार के था दियो के तो उठा अभी हर दिया तेलवा केने धैले बारे आ भाई उठाई जाई हो सीता ई जानबन होता है किचन में हो गई हर दी तेल के खाना खा ले बनाओ सही हम कोजार हाथ धो लिया बोल ले गुलोट वाले लौ साथीहरु यो हल्दी कार्यक्रम भइरहेको छ है सबै पहेँलो भएको छ सुन जस्तै यो भिडियो चोरेर नलाने होला है सबै चोर जस्तो सुन जस्तो भएछ मान्छेको आँखा लाग्न सक्छ है साथीहरु भिडियो स्किप नगरिकन हेर्दिनु होला र कमेन्ट गर्नु होला कस्तो के भयो भिडियो है साथीहरु छोड़ दे हो जाता है ये लाइट पास हो जाता है वो तो खान से दिमाग न ले चले लाइट पास बाहर अंधारा में बड़ी खींचे चाहिए हमारे मोबाइल में सब बजे से तो अथी हो जाए कॉपीराइट Nanu, hardiya na chisli. Chisli ni ye. आपकी कौन बाटी में होता है? अरे खाली हाथ पर बाबा लगा दिए जी कॉलेज कहां पानी वाला ऐसे तो सर दिगला नो गेले एक ध्यान लगा है पानी वाला सिकरी से माना से केले हार दे ले हेलो हाउ फार में हम ये वाला हम पेसी गाली दा चोर पे हल लगा के तो का तू आज माने हम बोतिया ऊपर लगा बोइता आगे देखबा कसला ना बजाई था केना ये लगा भलो नहीं बजाई आज दिन मालिश कॉलेज कहीं नहीं गई तो हाल सब जन कहीं ना सब जन आकाश ले मालिश कर
आज ये दिन बोलो ना हाईवे रहती तो हम ना बिहाउटे बुलवाने हो हो गल बाप हो गया सामान सब था घरे आपको कहीं नहीं शीशे टेबल पे इतना रहा जो लोग ना गिरे चाहिए बियाह भी होई के हाई बन जाएगा तो कैसे हमर भैया के लिए आके खा लेके अब बेटिया बहाओ अब हेतना बा अब हम मर दे आना चल ये दीदी वाला है ना दीदी वाला है इधर में और दूर दुखिया भाई दोनों दुखिया से ऐसे ऐसे कहा ना हेवा ना देवी सीता के पहले गलवा में कितना काटवी के दीदी ऐसे ऐसे कहा ना ऊपर से ऐसे करे दे गोरवा तकला ले हम बड़ा हर दे लगा देखा हमारा पखार से चीजें न होते हमारे मोबाइल हेवा सारी ठेवा ये ठेवा हम इधर के ना जब हम जल्दी धर के सूत जा और जो बुझा दाल सागन डाल ना चौक में ना जब हमने नीचे हम जब लगाया था ऐसे ये गलवा वाला में देवाने लगाए ना मुंह वाले गलवा ऐसे ऐसे काका लगी ऐसे हाथ हाथ वाले ऐसे ऐसे कर दी खाना खाली दिया तू हम ले ले बेचारी बाबूला के नाम क्या चीज है मोबाइल के फोन कर चल पट रहा है बच्चे अब एक तो लगा दे तो फोटो खींच लिए सब काई बाजी लगा ना लगा पैसा कितना काटी ना कितना पैसा सीधा केकड़ा काट ले सनो कितना पैसा हमर जेबे ने होतै ना संगीत एक कैसे रे करे सबसे टोला का लोग कर ले ओकर हाथ के कतला काने लगले त के रीत वाला खबर बड़ी दूर होते जाएगा तो ना पन भाषाई बीच में काम नहीं किया हाथी दे वहां बटियो ना उठा ले आ शीशे में वो वाले पे टिक लगा दे तू ना हो पाई कर हमरा गोड़ दुखा गेलौ हम कह दै छी हम बड़ी दूर बैठल बाटे लगा स्मिता हाँ तो वाला अब एउटा लास्ट हो हाँ हो गल सीधा दीदी का मन का दिया बाबा मन का क्या पहिला बाबा के पठा देलै रानी से त पहिला खाली लगबै हां पाँच चोटी आँख बोरे न करी ओकरा उठे हाथ निमन चलै छौ आ उठा तो जेमरे तेमरे जतौ गोबर दिया हनी दा और कर दिखाई हाथ नहीं जला ये गावस ठीक है लगा देने जो लगा तो कैसा हाथ तब हौने रा रुक ना केकरा खाही ना चाहे एक तक केला न खाऊ पूजन कैसे कैसे और एउटा एउटा उरी से खाइ के खाइ गर्दै
और साइड में यहाँ कैमरा में ना बैठ ये हमरो से बती रहती तब ना तू पलू रे अंदर जाके नाजू जा तोर पाला हालो हो हम देखो न कल में कैसे कैसे कर बिहान वीडियो देख लियो करिए जुनू हाथे गाल बने नहीं के हां पांच चोटी करू ना गालवा ते का 5 बजे पूछ नीचा फोन कर दी वो तो करते गोरे तरी होबे गोन होई एक दू गनते ना ताक मम्मी सब ने ताक तो सी लाग जाते कुछ टपी लाग जाते अते क्या तो एक संगे नहीं चले थे अभी हम पूरा ये गीत रे उला तखनी मोला ना ले पहले को सब बड़ तेरा पुसिना खियान दी ता रे बुआ तेरा ना खियान दी ओने बुसुक दाम फोटो खींचे दाम सानू तेरा खियान दी ऐसा ना लगा तूने कितना लगे ओसन ले उतना पियर कपड़ा पहनने बढ़िया मार दिया था टेंट वाला कहां ले नहीं आप बढ़िया सन पैसे सफाम का हो गए अंकल के खैली छोड़ ना के खैली अंडा वाला था ना वेजिटेबल वाला ना वेज हो कि नॉन वेज हो काल भाई ऐसे कैसे करता है अगर हल्दिया का लगाला जा पहले पैसे दे घर में वो हो जाता है हाय हाय दोनों ने लगा गिना बताई ना जो जाकर बैठल ना के बताएला हर दीवान बोल के हर दीवान बोल के गालवा था धाय लग बुझाई बोले बोले अब हाथ से लगा दे हो जाते भैया मजा हो जाए तनी कैसे चले पुना गलवा में जी अब इन्हें चोटी हलो दो चोटी आ जी अब हाथ से लगा देते तो कहला से गाला छो वैसे तनी के वो आई दीदी दोनों लगा दी गाल चखा दे क्या रीता दीदी के तो बाद में इनके हाथ में लगा दीजिए हाथ से लगाता है लगा लो ना जो खाना तू खिया दू तैया ना हो गले सरदा हम मन पसारी गिर जाए वैसे तो ना बारी हिली ना तो हिलती ना मेरी सबकी मोबाइल भी नहीं हमारी था खारा वाले खींची तो वीडियो भी नहीं होती फोटो खींच दा तो बिना दो हमने सब अभी है लोग बात हम फोटो खींच ना गिरिया नहीं जाओ उतने से खींचा ऐसे खेलना कोई है नहीं भरल आज ये करे की हमरा से हार हो जाई है आई हमरो ताक लिए ना तो ना चिंता ये और संसार में देखा तो पी गई स्माइल ना तो यार संसार में देखा तो वीडियो चाचा देखियो ओके मतलब और चल जो बाबू अपने बिछेने चला बड़ी यहां से दारू पी के बारे दोसर दीदी ताके खाली जनता ठेका के है कम तागले चल के ले चले चलो मैंने खाली गए जीता खाली ठेकाई थी टाइम से कर वो तो टिकटॉक बनाए तो देखे कथि कहू हम हां त बना चुटिया ई जतना साटी न कर हाय हाय ब्लैक गलवा में
आंटी ना हमर गाल दादा तार क्या दादा ने जो दिल जाने ने क्या फोटो खींचे जाओ ताकि जाने क्या अब निधिया देखा जो तब गया और यार जो कब आ गया सबसे तनिक लगा कौन बा ओकरा बा आगार बैठला सबे से तनी लगा हां तो ऊ सब बैठा सबे से तनी लगा ओकरा आगार बैठे